गर्मी की दोपहर थी। गांव के किनारे खड़ा छोटा सा पेड़ धीरे धीरे सूख रहा था। तभी एक नन्ही चिड़िया आई और रोज तालाब से पानी लाकर उसे सींचने लगी। कुछ ही दिनों में पेड़ फिर से हरा भरा हो गया, मीठे फल लगे और चिड़िया ने उसकी डाल पर अपना घोंसला बना लिया। लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। एक दिन तेज आंधी आई और पेड़ गिर पड़ा। घोंसला टूट गया, अंडे बिखर गए। चिड़िया रोती रही। मगर अगली सुबह उसी टूटे तने से एक नई कली निकल आई। और तभी उसे एहसास हुआ, हर अंत असली अंत नहीं होता, बल्कि एक नई शुरुआत का इशारा होता है।